As-salatu was-salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi al-faizina bi ridwanillah. Nahmadullah subhanahu wa ta'ala awwalan wa akhira wa batinan wa zahira. Wa nusalli wa nusallimu ala habibina wa nabiyyina Muhammadin alayhi as-salatu was-salam. الحمد لله سمعنا من المشايخ خاصة من الضيف الكريم كلمات قيمة عن أساس الإيمان عن قواعد أهل السنة والجماعة وعن مسائل الدين التي تحتاج إليه كل فرد والتي تحتاج إليه كل مخلوق والتي نحتاج إليها في كل حين وآن. محترم حضرات بزرگان دین علماء ملت اسلامیہ الحمدللہ کیرلا سے لے کر ہزاروں کلومیٹر چوڑ کر ہندوستان کی آخری طرف میں ہم پہنچ گئے ہیں ایک تنظیم کے ذریعے. تنظیم کا نام ہے اسسف. الحمدللہ تقریباً 50 سال پہلے کیرلا کے سرزمین میں ہمارے علماء کرام اور ایجوکیشنلسٹ مل کر یہ تنظیم کو قائم کیا. ابھی ہندوستان میں 26 اسٹیٹوں میں ہمارے تنظیم موجود ہے. یہ تنظیم کے لیے ہزاروں یونٹ کمیٹی ہے. پروفیشنلز کے لیے خاص ترتیب ہے, خاص کانفرنس بھی ہوتا ہے. انشاءاللہ اگلے ہمارے پروف سمٹ ہو جائے گا, پروفیشنل اسٹوڈنٹس کے لیے خاص کانفرنس ہے, اس میں شامل ہونے کے لیے ابھی ہمارے وی سی صاحب کو میں خاص دعوت کرنا چاہتا ہوں انشاءاللہ. اس کے بعد کیمپس اسمبلی بھی بناتے ہیں جو آرٹس ہیومینٹی سبجیکٹ پڑھنے والے نوجوانوں کے لیے کانفرنس ہے, عورتوں کے لیے بھی خاص کانفرنس ہے. ہم شی سمٹ میں کہہ کر الحمدللہ ان لوگوں کے لیے بھی میڈیکل انجینئرنگ پروفیشنل کالج میں پڑھنے والے لیڈیز کے لیے خاص تنظیم کے طور پر الحمدللہ ہم سالانہ کانفرنس بھی بناتے ہیں, پروگرام بھی دیتے ہیں, ہر مہینے میں سرکولر بھی دیتا ہے. یہ تنظیم کے ساتھ جوڑنے کے بعد ایک فرق میں کہنا چاہتا ہوں. پچھلے مہینہ ہم کیرلا, کرناٹک, مہاراشٹرا, راجستھان, ہریانہ, دلی, یو پی, اتراکھنڈ 8 اسٹیٹوں میں ہم جا کر اسی طرح کانفرنس بنایا. اس وقت ہمیں پتا چلا وہاں راجستھان میں ایک کانفرنس سے میں پوچھا ادھر مسلمان لوگ کتنے پرسنٹیج نماز میں پابندی ہے. کچھ لوگوں نے کہا 10% ہے, 15% ہے. یو پی میں بھی ایسا ہوتا ہے. باقی کتنے جگہوں میں ہم گھومتے تھے سارے جگہوں میں ایسا رسلٹ آ گیا, بلکہ الحمدللہ کیرلا میں 95% مسلمان نماز میں پابندی ہے. کیونکہ الحمدللہ سارے مسلمان بچے 100% مسلمان بچے اسکول بھی جاتے ہیں, مدرسہ بھی جاتے ہیں. ہم کر یو پی میں ایک یو پی کا ایک جگہ میں جانے کے ٹائم مدھورا ہے جگہ کے نام, وہاں 60% مسلمان بچے اسکول بھی نہیں جاتے ہیں, مدرسہ بھی نہیں جاتے ہیں. دیکھیے 80 لاکھ مسلمان صرف ہے کیرلا میں, 2 کروڑ مسلمان کرناٹک میں موجود ہے, بلکہ اتر کرناٹک میں پیڑ کو عبادت کرنے والے مسلمان لوگ ہیں, وہ لوگ نام میں مسلمان ہیں, اسلام کے بارے میں کچھ نہیں جانتے ہیں. اس لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں ہم تو کیرلا سے ادھر آ کر کچھ آپ سے گفتگو کرتے ہیں. ہم چاہتے ہیں یہاں سے کچھ لوگ پڑھے لکھے لوگ تیار ہونے کے بعد سارے ہندوستان میں, سارے دنیا میں کتنے جگہوں میں مسلمانوں کے لیے کمزوریت ہے وہاں جا کر دین کے لیے, ایمان کے لیے عمل کرنا ہے.
अल्हम्दुलिल्लाह बीसी साहब ने बताया सुन्नी का मतलब अहले सुन्नत वल जमाअ है। हमारे मकसद है सारे नौजवानों के दिल में मोहब्बत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादा करना है। एक आदमी के दिल में मोहब्बत हो तो इंशाअल्लाह वो सुन्नी बन जाएगा। सुन्नी बन जाए तो इंशाअल्लाह अपने अखलाक भी अच्छा हो जाएगा, मुआमलात भी अच्छा हो जाएगा। किस राह में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चलने के लिए हमारे लिए दावत दे दिया है उस राह पर चलना है। हमारे बुजुर्गान दीन किस राह पर चलने के लिए हमारे लिए इरशाद दे दिए हैं उसी राह पर चलने के लिए हम तैयार हो जाना है। अहले सुन्नत वल जमात का मतलब यह है किस राह पर हबीब अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए चलने के लिए दिखा दिए हैं और सहाबा किराम ये देखकर अमल करते थे उस राह पर चलना है, उस अमर पर अमल करना है, इसके लिए हम तैयार होना। ये पैगाम हम देते हैं सारे हिंदुस्तान में सारे दुनिया में। इंशाअल्लाह आप देखिए 2 करोड़ मुसलमान कर्नाटक में है, तकरीबन 2 करोड़ मुसलमान महाराष्ट्र में भी मौजूद है, 2.5 करोड़ मुसलमान राजस्थान में मौजूद है, तकरीबन 5 करोड़ मुसलमान यूपी में मौजूद है। बल्कि वहाँ मुसलमानों के लिए इज्जत कम होता है, क्यों? वहाँ मुसलमानों के लिए एजुकेशन भी कम है, अमल भी कम है, नमाजी भी कम हो गया है। इसलिए हम चाहता है हमारे जितने मस्जिद खिलाफ लोगों ने तोड़ दिया, क्यों? नमाजी नहीं है तो मस्जिद की ज़रूरत क्या है? नमाजी नहीं है तो मस्जिद की हाजत नहीं है। इसलिए हम कहना चाहते हैं सबसे पहले हम अकीदे अहले सुन्नत पर चलना ज़रूरी है। हमारे वीसी साहब ने बताया अकीदा में कोई एडजस्टमेंट नहीं है, ये भी हमारे पैगाम है। अकीदा में कोई एडजस्टमेंट नहीं है, अकीदे अहले सुन्नत पर चलना है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे शेख साहब शेख अबू बकर साहब क़िबला मद्दुल आली व नूरानी वो सियासी लोगों से भी मुलाकात बनाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कॉन्टैक्ट में रहते हैं, बल्कि अकीदे अहले सुन्नत वल जमात छोड़कर कोई एडजस्टमेंट नहीं है, कोई सियासी ताल्लुकात नहीं है, कोई दुनियावी काम नहीं है। इसलिए हम जोड़कर अमल करने के बाद अभी केरला में आने के लिए हम तशरीफ आपको मैं दावत देना चाहता हूं। अभी हम एक नया सिटी बना रहे हैं, सुन्नी उलमा लोग और नौजवान लोग मिलकर एक नया सिटी बन रहा है। सिटी का नाम है नॉलेज सिटी है। 3000 करोड़ रुपया का एक प्रोजेक्ट है, 3000 करोड़ रुपया का एक प्रोजेक्ट है। उसमें क्या क्या है? दारुल उलूम मौजूद है, करीब में मेडिकल कॉलेज है, लॉ कॉलेज है, इंजीनियरिंग कॉलेज है, सब मिलकर एक कैंपस के अंदर है। उसमें इसके दरमियान क्या है, 25,000 आदमियों को नमाज पढ़ने का एक मस्जिद है। मस्जिद का नाम है मस्जिदुल आसार है, आसार नबवी है, आसार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये मस्जिदुल आसार में अल्हम्दुलिल्लाह मुए मुबारक भी इंशाअल्लाह हम एहतराम के लिए तज़ीम के लिए उसमें रखेंगे। जैसे हमारे हजरत बाल मस्जिद में अल्हम्दुलिल्लाह मुए मुबारक मौजूद है, इसी तरह हमारे शेख साहब के साथ मुए मुबारक मदीना मुनव्वरा से और यूएई से दीगर जगहों से अल्हम्दुलिल्लाह लाकर एहतराम के लिए इधर रखे हुए हैं। ये है हमारे कोर पॉइंट है। नॉलेज सिटी का सेंटर में होता है मस्जिदुल आसार है, उसमें है मुए मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबर्रुक के लिए मौजूद हो जाएगा। इसी तरह हम स्पिरिचुअल एंड सिस्टमेटिक एजुकेशन ये दोनों देने के लिए हम चाहते हैं। हमारे एसएसएफ का एक सिस्टम में कहना चाहता हूँ, 50 साल पहले एक यूनिट में हम एसएसएफ बनाया, उस वक्त उसमें सिर्फ 20 आदमी मेम्बर बन गया। उसके बाद ये 20 आदमी कोशिश करते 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 अल्हम्दुलिल्लाह अभी क्या है, केरला में सिर्फ 7000 गांव में एसएसएफ का यूनिट है, 7000 यूनिट है। 3-4 यूनिट के ऊपर एक कमेटी है, सेक्टर कमेटी बोलते हैं, 3-4 सेक्टर कमेटी के ऊपर होता है एक डिवीजन कमेटी है, डिवीजन कमेटी के ऊपर होता है जिला कमेटी है, जिला कमेटी के ऊपर होता है हमारा स्टेट कमेटी। हमारे शेख साहब ने अनाउंस कर देते हैं कल और परसों हर यूनिट में एक प्रोग्राम होना है,
ये अनाउंसमेंट मिलने के साथ अल्हम्दुलिल्लाह 7000 यूनिट में एक ही तरह एक ही आवाज में एक ही सिस्टम में हमारे प्रोग्राम बनाते हैं। इसी तरह नेशनल लेवल में करने के लिए हम कोशिश करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कर्नाटक में भी ऐसा होता है, तमिलनाडु में भी मौजूद है, गुजरात में भी मौजूद है, दीगर स्टेटों में करने के लिए हम कोशिश करते हैं। वीजी साहब से हम गुजारिश करना चाहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह इधर से कुछ लोगों को उधर भी भेजना है। इंशाअल्लाह दोनों महरूमात हासिल करने के बाद हमारे कौम के लिए मिल्लत के लिए अमल करना है। यूपी में एक टाइम में जाने के टाइम एक मौलाना ने कहा, इधर वहाँ मस्जिद नहीं है, यहाँ दारुल उलूम नहीं है, हम आदमी बहुत कमज़ोर हैं। उस वक्त मैंने कहा हर साल यूपी दारुल उलूम से जितने लोग फारिग होते हैं उसमें से 50% हमारे नौजवान उलमा लोग कुर्बान करने के लिए तैयार होते तो इधर बदल हो जाएगा। बल्कि फारिग होने वाले नौजवान लोग कुर्बान देने के लिए खिदमत करने के लिए तैयार नहीं होते हैं। बल्कि हम केरला से निकलने के टाइम शेख साहब से हम अल्हम्दुलिल्लाह तबर्रुक के साथ आते हैं। उस वक्त तो कहते हैं आप लोग जाओ मेहनत करो, कौम के दर्द ले लो, उसके बाद साथ लेकर आप कोशिश करो, इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला कामयाबी देगा। देखिए शेख अबू बकर साहब क़िबला के जरिए सारे हिंदुस्तान में 4000 मस्जिद की तामीर हुई, 4000 मस्जिद की तामीर हुई। क्यों? उनके पास पैसा है? नहीं है। खास एक रिजर्व बैंक मौजूद है? नहीं है। एक पेड़ है उसमें से हर दिन पैसा आता है? ऐसा नहीं है। दर्द लेकर वो चलते हैं, उस वक्त वो देखते हैं इधर मस्जिद की हाजत है। उस वक्त उन्होंने सबसे पहले दुआ करते हैं, या अल्लाह इधर एक मस्जिद बनाने की तौफीक दे या अल्लाह। उसके बाद एक कॉन्फ्रेंस में वो कहता है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यूपी में और महाराष्ट्र में और पंजाब में एक मस्जिद की ज़रूरत है, आप लोग मदद कर लो। एक आदमी देता है 500 रुपया, एक आदमी भेजता है 1000 रुपया। इसी तरह जमा करते करते अल्हम्दुलिल्लाह हमारे काम चलाते हैं। बल्कि इसमें ट्रांसपेरेंसी होना ज़रूरी है, सिद्क़ व अमानत के साथ अमल करना ज़रूरी है, अगर नहीं है तो जीत नहीं हो जाएगा। देखिए हमारे 3000 करोड़ रुपया के एक प्रोजेक्ट है, ये पैसा कहाँ से है? कब गवर्नमेंट से नहीं है, कोई और बाहर ममालिक से बादशाह लोग नहीं देते हैं, बल्कि हर एक यूनिट से फकीर और गरीब और गनी सब मिलकर 100 रुपया, 500 रुपया, 1000 रुपया ये छोटे छोटे डोनेशन कलेक्ट करके अल्हम्दुलिल्लाह इतना बड़ा इदारा और सिटी हम बना रहे हैं। इसी तरह कश्मीर में भी होना है, इसी तरह यूपी में भी होना है। इसके बाहर ममालिक में देखिए उज्बेकिस्तान और कजाकिस्तान और किर्गिस्तान जितने लोग हैं, जितने ममालिक है, वहाँ हजारों लाखों मुसलमान मौजूद है, फातिहा भी नहीं जानते हैं। इसलिए यहाँ से एक वफद लेकर उधर जाना, वहाँ मुसलमानों के लिए फातिहा और बुनियादी मसाइल दीनी मसाइल उन लोगों को भी पढ़ाना ज़रूरी है। इसी तरह काम करने के लिए जोड़ने के लिए हम चाहते हैं। देखिए हमारे ये सब का मतलब ये है, सुन्नी स्टूडेंट्स फेडरेशन है। फेडरेशन का नाम क्या है? तंजीम के साथ होना, इत्तेहाद के साथ अमल करना, इफ्तराक नहीं होना। इत्तेहाद के साथ अमल करते तो सारे सियासी लोग हमें मानेंगे, क्योंकि केरला में अल्हम्दुलिल्लाह हमारे उलमा लोग सियासी लोग नहीं है, हम सियासत में नहीं दाखिल होते हैं, बल्कि हम इकट्ठा होकर कौम के लिए एजुकेशन के लिए अमल करते हैं। इसलिए वहां गवर्नमेंट बनाने से पहले लेफ्ट हो या राइट हो या कांग्रेस हो या कम्युनिस्ट हो वो मिडिल हो, ये सब लोग उलमा उसमें मशवरा करते हैं, क्योंकि हमारे लिए इज्जत है, हमारे लिए इज्जत है, इज्जत ईमान है, इज्जत इस्लाम है, इज्जत इल्म है, ये सारे चीज़ें हमारे साथ है तो इज्जत के साथ आगे बढ़ सकते हैं। बल्कि आप देखिए केरला के सरजमीन में 40 उलमाओं का एक मजलिस है, एक आलिम के सामने एक मसला आए तो, सादा सीधा मसला है तो खुद हो बताएगा, एक खास मसला है तो 40 उलमाओं के मजलिस में डिस्कस करने के बाद फतवा निकालते हैं। अगर नहीं है तो मैं ये कहूँ, दूसरा ये कहेगा, तीसरा ये कहेगा, आपस में कौम इख्तिलाफ
اختلاف میں ہو جائے گا اس لیے یہ خاص مسئلہ آنے کے ٹائم 40 علماؤں کے بڑے بڑے علماء لوگ ہیں ان علماؤں کے مجلس میں ڈسکس ہونے کے بعد فتوہ نکالتے ہیں اس وقت اتحاد میں آگے بڑھ سکتے ہیں ابھی بہت معاملہ ہو رہا ہے بلکہ سارے مسائل کے سامنے الحمدللہ ہم تو اتحاد کے ساتھ عمل کرنا ہے یہ ایک پیر صاحب ہے الحمدللہ کچھ مریدی لوگ ہیں ایک اور پیر صاحب ہے باقی مریدی لوگ ہیں یہ ہو سکتا ہے بلکہ قوم کے لیے اتحاد ہونا ضروری ہے ملت کے لیے اتحاد ہونا ضروری ہے یہ اتحاد نہیں ہے تو ہمارے جتنے خلاف لوگ کھڑے ہوتے ہیں سب لوگ اندر ہو جائے گا اس لیے ہم چاہتے ہیں ہمارے نوجوانوں کو جموں و کشمیر میں 100% لٹریسی بنانے کے لیے ہمارے سسف چاہتے ہیں 100% لٹریسی بنانا ہے اس کے بعد 100% نمازی بھی بننا ہم چاہتے ہیں ایمان کے شعار ہے نماز ہے یہ نماز کے ساتھ آگے بڑھے تو انشاءاللہ عزت کے ساتھ آگے بڑھ سکتے ہیں یہ سارے پیغام دینے کے لیے ہم کوشش کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مل کر دین کے لیے عمل کرنے کی توفیق دے اللہ